तो कैसे हो? अरे रुक जाओ, काहे अंशुल? अंशुल बेटे यार, अंशुल रो रहा है। क्या हो गया अंशुल? तुम्हारी विदाई है क्या? क्या हो गया अंशुल? पापा मम्मी शादी करके भेज रहे हैं, मतलब अभी विदाई हो रही है? नहीं, उधर अंकना मैम की तो हो रही है, तो वो रो रही होंगी, वो मैं जानता हूँ, बट तुम्हारी भी विदाई है क्या आज? क्यों? बताओ। मैं सोच रहा हूँ ये भी हो सकता है शायद अंशुल, कहीं अंकना मैम अपना नाम बदल के अंशुल से नाम से तो नहीं आई हैं? कहीं अंकना मैम अपना नाम बदल के अंशुल के नाम से तो नहीं आई हैं? कि अंकना मैम सोच रही होंगी कि अंकना मैम सोच रही होंगी ऐसे तो मैं रो नहीं पा रही हूँ, रो भी रही हूँ तो देख नहीं रहा है कोई, चलो डिजिटली रो लेती हूँ। बंद करो हाथ जोड़ के मैं चलो खैर, एनीवेज बिल्कुल लाइव। तो कैसे हो? पीछे देखो, पीछे। आंटी बैठ जाओ, जाओ घर जाओ। यार आंटी, सॉरी, वेरी सॉरी, आंटी गॉट इमोशनल एंड बिकॉज ऑफ दैट आंटी स्टार्टेड सेइंग समथिंग, वेरी सॉरी। माफी चाहते हैं आप लोग, आंटी के लिए बुरा नहीं मानिएगा। वेरी सॉरी, आंटी गॉट इमोशनल, लाइक आंटी को पानी नहीं मिल पा रहा है, सो शी वाज सेइंग दैट मुझे पानी नहीं मिलता था, मैं बहुत गरीब थी, इसीलिए फिर मैंने आरओ प्योरीफायर लगवाया। यार ऐसे कौन बोलता है यार? चलो खैर, एनीवेज आंटी बहुत परेशान थी, आंटी को पानी नहीं मिला। दबा के लाइक ठोको, जय महाकाल, जय महाकाल, दबा के लाइक ठोको, दबा के लाइक ठोको।